सारे बहन भाइयों को मेरी तरफ से हाथ जोड़ के राम राम बेबे। ये गणपति का भजन सुनाऊंगी। अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट में लिख कर जरूर बताना भाई। आया आया ये गणेश जी का फोन, आवाज आई कमरे में। आया आया ये गणेश जी का फोन, आवाज आई कमरे में। सासू आवे ससुर भी आवे दोनों साथ। वो तो गाँव ये बजाव सारी रात गणेश। वो तो गाँव ये बजाव सारी रात, आवाज आई कमरे में। मत गाँव ये बजाव सारी रात, आवाज आई कमरे में। आया आया ये गणेश जी का फोन, आवाज आई कमरे में। आया आया ये गणेश जी का फोन, आवाज आई कमरे में। जेठ भी आवे जेठानी भी आवे दोनों साथ। वह तो गाँव ये बजाव सारी रात, आवाज आई कमरे में। वह तो गाँव ये बजाव सारी रात, आवाज आई कमरे में। आया आया ये गणेश जी का फोन, आवाज आई कमरे में। देवर आव दुरानी भी आवे दोनों साथ। वत गाँव ये बजाव सारी रात, आवाज आई कमरे में। वत गाँव ये बजाव सारी रात, आवाज आई कमरे में। आया आया ये गणेश जी का फोन, आवाज आई कमरे में। आया आया ये गणेश जी का फोन, आवाज आई कमरे में। गुरुजी आवे चेला भी आवे दोनों साथ। गुरुजी आवे चेला भी आवे दोनों साथ। वह तो ज्ञान देवेंगे सारी रात, आवाज आई कमरे में। वह तो भजन करेंगे सारी रात, आवाज आई कमरे में। आया आया ये गणेश जी का फोन, आवाज आई कमरे में। आया आया ये गणेश जी का फोन, आवाज आई कमरे में। बोल गणपति महाराज की जय।